There's this word in 1 Peter chapter 5. You've seen very often. पहला पत्रस चैप्टर पांच. The Lord wants to speak to us through all this, through these verses. तो प्रभु हमसे बातें करना चाहता है ये सारे वचनों के द्वारा. Verse 5-6. इसमें वाक्य 5 और 6. You younger men, likewise, be subject to your elders. Now all of you clothe yourself with humility towards one another, for God is opposed to the proud but gives grace to the humble. 5 पढ़िए 5. इसलिए परमेश्वर के बलवान हाथ के नीचे दीनता से रहो, जिससे वो तुम्हें उसी समय पर बढ़ाए और अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है. Yeah. So, God's word says God is opposed to the proud but gives grace to the humble. तो यहाँ पे लिखा है कि प्रभु नम्र लोगों का साथ देता है लेकिन घमंडियों का विरोध करता है. So this is the principle of God that never changes. तो ये प्रभु का नियम है जो कभी नहीं बदलेगा. God always opposes the proud but always God gives his grace, that is his help to the humble people. प्रभु हमेशा घमंडियों के विरोध करता है और जो नम्र व्यक्ति है उनका साथ देता है. Therefore as believers what we should do as children of God, we should humble ourselves therefore under the mighty hand of God. इसलिए विश्वासी होने के कारण हमें प्रभु के बलवान हाथ के नीचे दीनता से रहना है. If we get proud then God also will oppose us. अगर हम लोग घमंडी बन जाएंगे तो प्रभु हमारा भी विरोध करेगा. Both you and me. तुम्हारा भी मेरा भी. And we are so prone to get proud. और हम लोग कितने आसानी से घमंडी बन सकते हैं. That's why the word of God is there for us to say that to humble yourself. इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि खुद को नम्र बनाओ. And many times we pray, Lord, make me humble. और कितने बार हम लोग प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि प्रभु मुझे नम्र बना. But that is not the way. We have to humble ourselves. लेकिन वो तरीका नहीं है. हमें खुद को नम्र बनाना है. And humbling ourselves involves to deny our own wills and confess our sin and say, Lord, not my will, but your will be done. तो नम्रता का मतलब क्या है कि हम लोग खुद की इच्छा नहीं लेकिन प्रभु की इच्छा करते हैं और हमारे सारे पापों को हम कबूलते हैं. And when we humble ourselves, God will exalt us. और जब हम लोग खुद को नम्र बनाते हैं तो प्रभु फिर हमें उठाता है. See, humble ourselves under the mighty hand of God. अगर हमें हम लोग को प्रभु के बलवान हाथ के नीचे खुद को दीन बनाना है. We have to remember that God is arranging all situations and purposes in our life. हम लोग को याद रखना है कि सारे परिस्थितियां जो हमारे जीवन में आती है वो प्रभु की ओर से आती है. All the problematic situations, people and you know, problems in our office, problems in our work, problems in our neighbors are under the mighty hand of God. सारे कठिनाइयां कठिन लोग हर एक परिस्थिति प्रभु के हाथ के नीचे ही है. And God has allowed it to happen for you, to you and to me. और प्रभु ने छोड़ा है वो सब चीजों को हमारे होने के लिए. And what shall we do in that situation? और हम लोग ये सब स्थिति में क्या करेंगे? Shall we complain or murmur? क्या हम लोग कुड़कुड़ करेंगे? And shall we fight with other people around us? क्या हम लोग आजू बाजू के लोगों से झगड़ा करेंगे? Or fight with all the other believers? या हम लोग विश्वासियों से झगड़ा करेंगे? And judge them? और उनके ऊपर राय बनाएंगे? No, we said we must humble ourselves under the mighty hand of God. हम लोग बोलेंगे नहीं, हम लोग खुद को प्रभु के हाथ के नीचे नम्र बनाएंगे. Say, Lord, I don't know what to do, but I will do what you want me to do. उसका मतलब ये कि हम लोग ये नहीं बोले, हम लोग बोलेंगे कि प्रभु मैं नहीं जानता क्या करना है, मैं वही करूंगा जो आप चाहते हैं. For example, in a home, if there is some problem and the wife has to submit herself to her husband, that is humbling herself. तो अगर घर में कोई कठिनाई है, जो पत्नी है, उसको अपने पति के अधीन रहना है. There are some sisters say, my husband is not spiritual. I will do what I want to do. कुछ पत्नियां कहती हैं कि मेरा पति धार्मिक व्यक्ति नहीं है, इसलिए मैं उसकी बात नहीं सुनूंगी. Then when they do that, they become proud and the devil comes and swallows them up. और जब वो लोग ऐसा घमंड बन जाते हैं तभी शैतान आकर उनके ऊपर हमला करता है. The husband says, my wife is such a nag, she does sort of talking and talking doesn't listen. What will I do? I will not love her. उसी तरीके से पति भी कह सकता है कि मेरी पत्नी मेरी कोई भी बात की बात नहीं सुनती तो मैं भी उसे प्रेम नहीं करूंगा. Then they attack, the devil can attack you. तभी उसके ऊपर भी शैतान का हमला चालू हो जाता है. Humble ourselves and love your wife as you love Christ loved the church. इसलिए तुम्हें खुद को नम्र बनाना है और अपने पत्नी से प्रेम करना है उसी तरीके से जैसे प्रभु यीशु ने कलीसिया से प्रेम किया. Bible says younger people have to submit themselves to the elders. जो युवक लोग हैं उनको एल्डरों के अधीन रहना है. Children, we teach them to obey their parents. बच्चों को अपने माता-पिता का आज्ञा का पालन करना है. When they do that, the grace of God comes upon their lives. जब वो लोग ये करते हैं, तो प्रभु का अनुग्रह उनके जीवन के ऊपर आ जाता है. Jesus was at the age of 12 was more spiritual than his parents. प्रभु यीशु 12 साल की उम्र में अपने माता-पिता से भी ज्यादा धार्मिक थे. But from the age of 12 to 30, he humbled himself and submitted to their authority. लेकिन 12 साल की उम्र से 30 साल की उम्र तक वो हमेशा उनके अधीन रहते थे. That is at the age of 30, the Heavenly Father could say, "This is my beloved son in whom I am well pleased." इसे 30 साल की उम्र में परमेश्वर प्रभु यीशु की ओर देख के ये कह सके कि ये मेरा पुत्र है और मैं इनसे प्रसन्न हूँ. The grace of God was upon Jesus Christ. परमेश्वर का अनुग्रह प्रभु यीशु के ऊपर था. That is the most important thing, the grace of God that is to be upon our lives. और सबसे जरूरी बात यही है कि प्रभु का अनुग्रह हमारे जीवन के ऊपर रहे. And when we humble ourselves, God lifts us up. और जब हम लोग खुद को नम्र बनाते हैं तो प्रभु हमें उठाता है, हमारी मदद करता है. If God is for us, who can be against us? अगर प्रभु हमारे साथ है तो हमारा विरोध कौन कर सकता है? We have to learn to humble ourselves. हमको खुद को नम्र बनाना है, ये हमें सीखना है. Every day of our life. हर रोज.
If there is an argument, just keep quiet. अगर कोई लड़ाई हुई हो तो चुप रहो. If you hurt somebody, just ask forgiveness. अगर किसी को तुमने ठेस पहुंचाया है तो जाके माफी मांगो. This is very foreign to our nature. और ये सब हम लोग के स्वभाव में तुरंत नहीं आता है. Because we have been stuffed up with lot of pride. क्योंकि हमारे अंदर बहुत घमंड है. We don't like to say sorry. हम लोग को सॉरी बोलना पसंद नहीं है. You say there is a phrase in English, swallow your pride. तो इंग्लिश में कहावत है कि अपने घमंड को निगल लो. Swallow your pride and say sorry, and then things will go well with us. अपने घमंड को निगलो और जाके सॉरी बोलो, तब तुम्हारे जीवन में अच्छा काम होएगा. The proud person is a very miserable person. घमंडी व्यक्ति बहुत ही बेकार जीवन जीता है. Someone godly man has said, for the humble, life is full of pleasant surprises. एक धर्मी व्यक्ति ने कहा था कि जो नम्र व्यक्ति है उसके जीवन में हमेशा अच्छा ही चीज होता है. But for the proud, perpetual disappointments. लेकिन जो घमंडी है उसको हमेशा निराशा ही मिलती है. You see, a person who is humble in heart will always see the good in others and be so thankful. जो व्यक्ति नम्र है वो हमेशा दूसरों में जो अच्छी बात है वो ही देखता है. Thankful that God has given me a new day today that I could come and walk around and thankful for the people around me, thankful for everything else. और वो हर एक चीज के लिए, हर एक व्यक्ति के लिए प्रभु को धन्यवाद देता है. He is so full of thankfulness towards everybody that he is such a privilege, that such a good thing to be around. I mean, he goes to a person, to any crowd, any gathering, he is always a blessing. तो ऐसा व्यक्ति जो कहां जहां कहीं भी जाए वो हमेशा एक आशीष रहता है और हमें भी अच्छा लगता है ऐसे व्यक्ति के आजू-बाजू रहने के लिए. But the proud person is always grumbling and complaining. लेकिन जो घमंडी व्यक्ति है हमेशा कुड़कुड़ करता रहता है. The humble person will always say, yeah, that person, you made a mistake, it can go better with you. I've been through that. It can go better. Doesn't matter. You'll always get encouraged. अगर नम्र व्यक्ति जो रहता है अगर दूसरे को गलती करते हुए देखता है तो कभी उनको वो उसके उनको डांटता नहीं है, हमेशा उनको प्रोत्साहन देता है, बोलता है कि चलो हो जाएगा, अगले बार ट्राई करेंगे. Proud person will always grumbling and accusing, just like the devil. लेकिन जो घमंडी व्यक्ति है हमेशा दूसरों को दोषी ठहराते रहता है और गुड़गुड़ करता रहता है. And we have lot of pride in our own life. Pride and selfishness are stuck up in ourselves. और स्वार्थ और घमंड हमारे जीवन में बहुत है. That's why we have to learn to humble ourselves every day. इसलिए हमें सीखना है कि रोज हमें खुद को नम्र बनाना है. Lord, show me areas in my life that I have to humble myself. प्रभु दिखा मेरे जीवन में ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जहाँ पे मुझे नम्र बनना है. When you do that voluntarily, you find the blessing of God coming upon our life. और जब तुम ऐसा करोगे तो प्रभु का आशीष तुम्हारे जीवन में आता है. That is what we heard yesterday. We said it's a secret in our Christian life. और ये गुप्त बात हमने कल दिखी थी, ये मसीह जीवन की राज जो है. God comes and takes control of your life. प्रभु आके हमारे जीवन के ऊपर नियंत्रण लेता है. Your plan, your profession, your job, your study, everything. हमारे योजनाएं, हमारे पढ़ाई, हमारे काम, हर एक चीज के ऊपर. Psalm 91 verse 1 says, He who dwells in the secret place of the Most High. भजन संगीता 91. भजन संगीता उसमें 91. जो परम प्रधान से छाए हुए स्थान में बैठा रहे, प्रभु के गुप्त जगह पे जो बसता है वो हमेशा प्रभु के रक्षण के नीचे रहता है. See, we heard that we all Christians, we all face lots of problems in our own life. हम लोग सभी मसीह लोग, मसीह जीवन में जितने भी लोग हैं, हम लोग कितने सारे कठिनाइयों के द्वारा जाते हैं जिंदगी में. Many are the afflictions of the righteous, we heard. कई सारे कठिनाइयां हैं जिसके द्वारा एक धार्मिक व्यक्ति जाता है. So what should we do in that situation? तो ये सारी परिस्थिति में हमें क्या करना है? Humble ourselves and go say, Lord, you take control of this life. Lord, I don't mind. I'm going to take control. I'll do what you want me to do. हमें खुद को नम्र बनाना है और पूरा जीवन का नियंत्रण प्रभु के हाथों में सौंपना है और बोलना है कि प्रभु तू सब इसको संभाल, मैं नहीं संभाल सकता. And then we go into the secret place of the Most High. तभी हम जाके प्रभु के गुप्त जगह में बस सकते हैं. Then God takes care. That God says now that is my responsibility to take care of you and all that you're committed to me. फिर प्रभु हमारी जिंदगी, हमारी सारी कठिनाइयों की जिम्मेदारी वो उठा लेता है. You don't have to take any tension. तुम्हें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. I'll take care of my boss. मैं तुम्हारे बॉस का ख्याल रख दूंगा. I'll take care of your neighbors. तुम्हारे पड़ोसी लोगों का ख्याल रखूंगा. I'll take care of your employees. तुम्हारे जो भी नीचे काम करते हैं उनका भी ख्याल रख दूंगा. That's my responsibility. क्योंकि वो मेरा जिम्मेदारी है. Bible says casting all your cares on him because he cares for you. बाइबल में लिखा है कि अपने सारे चिंताओं को उसके हाथों में सौंप दो क्योंकि वो तुम्हारा ख्याल रखता है. But if we start caring for all the things that we do and we don't commit to the Lord cannot care for us. लेकिन ये सब चीजों के ऊपर अगर हम लोग ही ध्यान करने लगे और प्रभु के हाथों में नहीं सौंपे, the Lord will not undertake for us only if we give our lives completely to him. प्रभु हमारे सारी जिंदगी की जिम्मेदारी तभी लेता है जब हम लोग ये सब चीजें उसके हाथों में सौंपते हैं. And that is why the Lord says, taste and see that the Lord is good. इसलिए प्रभु कहता है कि मुझे चख के देखो और तुम्हें मालूम पड़ेगा मैं कितना अच्छा हूँ. And the devil tells us not to humble ourselves. लेकिन शैतान बोलता है कि नहीं, खुद को नम्र मत बनाओ. Because he knows when we humble ourselves, God will be on our side. क्योंकि वो जानता है कि अगर तुम नम्र बन जाओगे तो प्रभु तुम्हारे साथ आ जाएगा. The devil will not be able to touch us. शैतान भी तुम्हें छू नहीं पाएगा. You know the difficulties and situations in life, problems in life, the Lord is going to take us through. अनेक परिस्थितियों में से प्रभु हमें लेकर जाता है. And we will see the wonderful hand of God in our own life. और फिर हम लोग प्रभु का
शक्ति और उसका हाथ हमारे जीवन में देख सकते हैं। There is a verse in Proverbs chapter 18 verse 12. नीतिवचन 18 उसमें वाक्य 12। नीतिवचन 18 उसमें वाक्य 12। Before destruction, the heart of man is haughty, but humility goes before honor. पढ़िए। नाश होने से पहले मनुष्य के मन में घमंड और महिमा पाने से पहला नम्रता होती है। See, whenever a person falls, we fall, destruction will always the heart of the man is haughty. कोई भी पाप में गिरने के पहले वो व्यक्ति के मन में घमंड होता है। The devil was so haughty when he was thrown out. Because that he was thrown out of heaven. शैतान के मन में भी घमंड था, इसलिए उसको स्वर्ग से बाहर निकाल दिया था। And when we also get proud in our own lives, we are so prone to get proud. तो जब हम लोग भी घमंड हो जाते हैं और इतने आसानी से घमंडी हो जाते हैं, the level that we also fall into sin. तभी हम लोग भी पाप में गिर जाते हैं। This is one sin that we are so easily says that easily entangles us. घमंड एक ऐसा पाप है जो हम लोग बहुत आसानी से इसमें फंस जाते हैं। We can get proud of anything. हम लोग कोई भी चीज के ऊपर घमंड कर सकते हैं। We can get proud of our looks, proud of our intelligence, proud of our cooking, proud of any other thing, proud of our sharing and proud of our singing and proud of everything we can get proud of. हम लोग जैसे शेयर करते हैं, कैसे गीत गाते हैं, कैसे खाना पकाते हैं, कैसे कितना कमाते हैं, कोई भी चीज के ऊपर हम लोग घमंड कर सकते हैं। Why is pride so dangerous? Because it doesn't give glory to God. और ये घमंड इतना खतरनाक क्यों है? क्योंकि हम लोग फिर प्रभु को महिमा नहीं देते। We take the glory for ourselves. सारी महिमा हम लोग खुद ही रख लेते हैं। And that's what we learn in the world. Take the glory to yourselves. और दुनिया में हम लोग यही सीखते हैं कि सारा महिमा अपने पास ही रखो। Show it off. सबको दिखलाओ कि तुमने क्या किया है। You're such a great person, such a good person. कि तुम इतने महान व्यक्ति हो, इतने अच्छे व्यक्ति हो। The Lord says, don't show it off. लेकिन प्रभु कहता है कि ये सब मत दिखाओ। You just humble yourself, humble yourself. तुम खुद को बस नम्र बनाओ। Monday if it's required, then I will show you off. अगर जरूरत पड़े तो मैं तुम्हें ऊपर उठा दूंगा। But the Lord shows us up, we will be very humble about it. और जब प्रभु हमें ऊपर उठाएगा, तो हम कभी घमंडी नहीं बनेंगे, नम्र रहेंगे। But this says, before honor comes humility. महिमा पाने के पहले एक व्यक्ति नम्र होता है। The devil knows that. और शैतान ये जानता है। The devil knows that if we humble ourselves, there's going to be honor coming in our lives very soon. शैतान जानता है कि अगर ये व्यक्ति ने खुद को नम्र बनाया, तो फिर उसकी महिमा होगी। We'll get freedom from all fear. हम लोगों को सारे डर से आजादी मिल जाएगी। We'll be full of faith. हम लोग पूरे विश्वास से भर जाएंगे। We'll be full of blessing and the anointing of the Holy Spirit. हम लोग आशीष एक आशीष बन जाएंगे और हम लोग के ऊपर पवित्र आत्मा का अभिषेक होएगा। And that's why he'll tell us, don't humble yourself. इसलिए शैतान कहता है कि खुद को नम्र मत बनाओ। It is not your fault. तुम्हारी गलती नहीं है ये स्थिति में। Other people's fault. दूसरों की गलती है। Why should you say sorry? तो तुम जाके सॉरी क्यों बोलोगे? If 1% also if it is there, you must say sorry. अगर तुम्हारी थोड़ी सी भी गलती है, 1% भी गलती है, तो जाके सॉरी बोलो। How things suddenly change when you say sorry? और कैसे पूरा स्थिति बदल जाता है जब तुम सॉरी बोलते हो? Atmosphere changes, home changes. पूरा वातावरण बदल जाता है घर का। Atmosphere in the office changes. ऑफिस का वातावरण बदल जाता है। And everywhere we go, the atmosphere changes. और जाकर भी हम लोग जाएंगे वहाँ पे पूरा वातावरण बदल जाता है। There was one of my bosses was giving me. Was accusing me of something that I did or I didn't know what was the problem. तो एक घटना हुई थी जहाँ पे कुछ तो हुआ था, मुझे पता नहीं था कि क्या हुआ था, लेकिन बॉस मुझे दोषी ठहरा रहा था। Then I immediately said, I'm very sorry about it. I knew it was a very small thing, but he tried to magnify it so much, you know. But then I immediately said sorry. तो ये बहुत ही छोटी बात थी, मुझे पता था, लेकिन वो खारी पीली उसको बहुत बड़ा बना रहा था, लेकिन फिर भी मैंने सॉरी बोल दिया। Immediately that fellow got convicted and he said, no, matters. तो तभी उसके मन में से कुछ हुआ और से बोला कि ठीक है सॉरी मत बोलो जाने दो। So because they knew when I see if there is 99% fault on the other side and 1% fault on yourself. क्योंकि वो लोग जानते हैं कि भले तुम्हारे पास सिर्फ 1% गलती हो, then the person who is spiritual should always take the first step in humbling himself. इसलिए वो जो व्यक्ति जो खुद को धार्मिक समझता है, वो हमेशा पहला कदम लेना चाहिए सॉरी बोलने की ओर। The more the spiritual the man, the more faster and quicker he will say sorry. जितना तुम धार्मिक हो, उतने जल्दी तुम लोग सॉरी बोलोगे, माफी मांगोगे। We cannot say that you know he is 100% right and I am 100% wrong and I am completely right. हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि वो व्यक्ति पूरी तरीके से गलती में है और मेरा दोष थोड़ा भी नहीं है। So in sometimes the tone with which we have spoken the right thing may be wrong. कभी-कभी हम लोग कोई चीज अच्छे से कोई चीज सही बोलते हैं, लेकिन उसका बोलने का तरीका गलत रहता है। And if there is a problem in relationship, always we have to go and humble ourselves. और इसलिए अगर हमारे रिश्ते में ऐसी कोई कठिनाई है, तो हमेशा जाके खुद को नम्र बनाओ। The other person doesn't humble himself, at least we will be full of joy in the Holy Spirit. अगर दूसरे ने खुद को नम्र नहीं बनाया, कम से कम लेकिन हमारे अंदर एक आनंद रहेगा कि हम लोगों ने सही चीज किया है। Soon we find that we give this blessing out to the people around us. और फिर हम लोग सब लोगों को आशीष दे सकते हैं इसी तरीके से। All the trials and problems in our own life. That they come into our life to show us one thing that how proud you are. इसलिए सारे परीक्षण और कठिनाई हमारे जीवन में इसलिए आते हैं ताकि हम लोग देख सके हम लोग कितने घमंडी हैं।
We always think we are very humble. हम लोग हमेशा सोचते कि नहीं, हम लोग बहुत नम्र हैं. We are quite nice. हम लोग बहुत अच्छे हैं. And we look nice. और हम लोग दिखते भी बहुत अच्छे हैं. But God sends these problems and situations in life to show us where we stand. लेकिन फिर प्रभु ये सारी घटनाएं हमें हमारे जीवन में भेजता है ताकि हम लोग को दिखा सके कि तुम कहां पर खड़े हो. That's why he sends people, situations and adversities across our life. इसलिए वो कठिन परिस्थितियां और कठिन लोगों को हमारे जीवन में भेजता है. For example, if I see this cupboard here, I want to see whether this wood is genuine or not genuine. तो अगर उदाहरण के तौर पर अगर मुझे देखना है कि जो कबर्ड है इसका जो लकड़ा है अच्छा है कि नहीं. Is it just sunmica that's coated and it looks like good real wood? तो ये सच का लकड़ा है कि बस सनमाइका है उसके ऊपर पॉलिश मारा है. So what you'll do? तो मैं क्या करूंगा? You take some small starting and scratch it. तो मैं कोई चीज लेके उसके ऊपर एक खरोच मारूंगा. And then you'll see, सनमाइका, you can immediately come to me. Ah, ये सनमाइका. तो अगर सनमाइका रहेगा तो तुरंत मालूम पड़ जाता है. But the real wood, you'll come to know it's real wood. लेकिन अगर सच का लकड़ा है तो हमें वो भी मालूम पड़ जाता है. So God also allows us the situation. उसी तरीके से प्रभु भी हमारे जीवन में अनेक परिस्थितियां लाता है. We are all sitting here very nice. We think we are quite good. हम लोग सब बैठे हैं एकदम अच्छे से. हम लोग सोचते हैं बहुत अच्छे लोग हैं. Give us a scratch. और कोई आएगा और हम लोग को थोड़ा खरोचेगा. To see whether we have got humility and grace over our lives. तभी प्रभु देखता है कि हम लोग के जीवन में नम्रता है कि नहीं. And then we start getting angry and sort of, oh, then there is something really wrong. There's a lot of pride, something not genuine. तो उससे अगर हम लोग एकदम गर्म हो जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, तो मालूम पड़ जाता है कि हाँ, हमारे जीवन में घमंड है. And that is the time we say, Lord, thank you, Lord, for this person who came across my life and showed my true colors. इसलिए उस समय हम लोग को प्रभु को धन्यवाद देना है कि ये व्यक्ति को आपने मेरे जीवन में भेजा ताकि मुझे मालूम पड़ा मेरे अंदर क्या है. That's why we say, we can give thanks for all people who come across our way. इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि हर एक व्यक्ति के लिए हम लोग धन्यवाद दे सकते हैं. For all situations. हर एक परिस्थिति के लिए धन्यवाद दे सकते हैं. But had it not been for that person, not show me what a person I was. क्योंकि अगर वो व्यक्ति नहीं होता तो मुझे मालूम नहीं पड़ता मेरे अंदर कितना घमंड है. And then I can humble myself. फिर मैं खुद को नम्र बना सकता हूँ. And then God will give me grace. फिर प्रभु मुझे अनुग्रह देगा. Then God send another person to give another scratch. फिर प्रभु और एक व्यक्ति को भेजेगा वापस खरोचने के लिए. Another irritation. और कोई मुझे गुस्सा दिलाएगा. And then we find that God, when we cry to God in humility, God will say, Hallelujah, we'll bless that person. तभी हम लोग नम्र होकर प्रभु की ओर पुकारेंगे और फिर दूसरे व्यक्ति को हम लोग आशीष देंगे. We thank, we should thank God for all our enemies. इसलिए हम लोग को हर एक दुश्मन के लिए भी प्रभु को धन्यवाद देना है. Somebody said, you know, the enemies tell us more truth than our own friends. किसी ने ऐसे कहा है कि हम लोग के दुश्मन लोग हमको ज्यादा सच्चाई बोलते हैं हमारे दोस्तों से. They give the truth blank and flat and straight, uncolored, without any editing, anything. Straight. वो लोग सीधा साधा हम लोग को सच्चाई बोल देते हैं बिना कोई मस्का मारे. But our brothers and sisters in the church will find to correct the person. They'll say, brother, I mean, they'll hardly what feel like telling, but our enemies will tell us the truth just as it is. कलेश में हमारे भाई और बहनों को थोड़ा तो हिचकिचाएंगे कि बोले कि नहीं, लेकिन हमारे दुश्मन लोग तो सीधा से बोल देंगे हम लोग कैसे व्यक्ति हैं. They may add also a lot of things, but then we can really we judge ourselves. तो फिर हम लोग खुद को जांच सकते हैं और नम्र बना सकते हैं. And that will be the secret of our spiritual life and growth. और वो गुप्त बात रहेगी, वो राज की बात रहेगी हमारे मसीह जीवन में बढ़ने की. God can be very close to us. फिर प्रभु हमारे निकट रहेगा. And that's why there's one verse in Micah which I'll turn. Micah में एक वचन है. Micah. Micah chapter 6. Chapter 6. Micah chapter 6. Minor prophets, Micah chapter 6, verse 8. वाक्य 8. He has told you, a man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with your God. हे मनुष्य, वो तुझे बता चुका है कि अच्छा क्या है, वो यह हुआ तुझसे इसे छोड़, और क्या चाहता है? हम लोग प्रभु के संगति में तभी चल सकते हैं जब हम लोग नम्र हैं. God doesn't walk with proud people. प्रभु घमंडी लोगों के साथ नहीं चलता. God always walks with humble people. प्रभु सिर्फ उनके साथ संगति करता है जो नम्र है. See, Jesus always walked humble people and had good fellowship with them. प्रभु यीशु भी सिर्फ नम्र लोगों के साथ चलता था और उनके साथ संगति करता था. And we have to learn also to walk humbly before God. तो इसलिए हमें भी सीखना है कि प्रभु की आंखों में हमेशा नम्र तरीके से चलने के लिए. That's why the one Peter says, submit yourselves. इसलिए एक पत्रस में लिखा है कि खुद को हमेशा अधीन रखो. Submission is such a dirty word in this world. अधीनता बहुत ही ऐसी चीज है जो दुनिया में उसकी ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं देते हैं. Young people do not like to submit at all. जो युवक लोग हैं उनको किसी को भी अधीन नहीं रहना है. This world, nobody likes to listen and submit at all. ये दुनिया में किसी को भी किसी की बात नहीं सुननी है. That is the cause, that's the devil really captures their life. तो इसीलिए शैतान का फिर काबू उनके जीवन के ऊपर आ जाता है. Jesus showed us another way. लेकिन प्रभु यीशु ने हमें और एक रास्ता दिखाया है. It's a new way. Philippians chapter 2 says he humbled himself.
though he was the son of God, became man, and then again humbled himself and became a servant. ये एक नया मार्ग है कि जहाँ पे प्रभु यीशु वो प्रभु के परमेश्वर के पुत्र थे, इसके बावजूद भी उन्होंने खुद को नम्र बनाया और एक नौकर जैसे बने. And that's why we can really be thankful for all the situations, the trials that God brings across our way, so we can humble ourselves. इसलिए हम लोग हर एक परीक्षण हर एक कठिनाई के लिए परमेश्वर को धन्यवाद दे सकते हैं. Had it not been for these trials and situations and people across our way, we would have still been very arrogant and very high-minded. अगर ये सारी परिस्थितियाँ और ये सारे लोग मेरे जीवन में नहीं आते तो मैं फिर भी घमंडी रहता था. May the Lord help us. As the Holy Spirit reminds us in situations of life, we are going to face this week a lot of problems. तो ये हफ्ते में भी हम लोग कई सारी कठिनाइयों के द्वारा जाने वाले हैं. That is going to be sure. That is going to be our portion. We heard those who walk godly in crisis will suffer persecution. तो ये तो पक्का ही है क्योंकि जो लोग भी परमेश्वर के पास जाना चाहते हैं उनके लिए हिस्सा है ये कठिनाइयों से गुजरने का. The thing is that God has promised, Jesus has promised to walk with us. लेकिन प्रभु का वादा है कि वो हमारे साथ चलेगा ये सारी कठिनाइयों में. And give us the joy of the Lord. और हमें प्रभु का आनंद देगा. And he can be a blessing in those situations. और फिर हम लोग दूसरों के लिए आशीष बन सकते हैं. We'll see our mistakes. हम लोग खुद की गलतियां देख सकते हैं. We'll see our pride. खुद का घमंड देख सकते हैं. Let us humble ourselves. हम लोगों को खुद को नम्र बनाना है. Even sometimes when we see our own sin, it's good because then we have seen it right now, so that we can do something about it. अच्छा है कि अगर हम लोग अपने पाप को अभी से देख सकते हैं ताकि हम लोग उसके बारे में कुछ कर सकते हैं. But if we don't see it, it'll come in the final day. What can we do when we after we die and go? Nothing can be done about it. और अगर हमने उसे देखा नहीं और हम लोग मर गए फिर हम लोग क्या कर सकते हैं पाप के बारे में? So that is good that God allows these situations to come across our life. इसलिए अच्छा है कि प्रभु ये सारी परिस्थितियां हमारे जीवन में भेजता है. And of that side, Bible says, "Come with all joy, my brothers, when you fall into different types of trials." इसलिए बाइबल ने लिखा है कि जब तुम लोग अनेक परीक्षणों में गिरते हो तो हमेशा आनंदित रहो. There we can see the hand of God, get our patience and the goodness of God. वहाँ पे हम लोग प्रभु का हाथ देख सकते हैं और उसका प्रेम और उसका धीरज हम लोग देख सकते हैं. The world also we see it all the time. दुनिया में भी हम लोग देखते हैं ये सब. When adversity comes, people become so quiet and humble. जब लोग कठिनाई के द्वारा गुजरते हैं तो वो लोग एकदम शांत हो जाते हैं, नम्र हो जाते हैं. For example, when sickness comes. जब भी उदाहरण के तौर पर जैसे लोग बीमार पड़ जाते हैं. When they are quite healthy, they keep on shouting and fighting and do all these things. जब वो लोग बीमार नहीं रहते तो हम लोग से झगड़ा करते रहते हैं, चिल्लाते रहते हैं. When they get high fever and sickness and all, they say, please help me, all people and come to the doctor and ask their people to help them. लेकिन जैसे लोग बीमार पड़ जाते हैं, बुखार आ जाता है, फिर वो लोग सबके और जाके मदद मांगने लग जाते हैं. And then they are very thankful to everybody who has helped them. और फिर वो लोग बहुत धन्यवाद देते हैं सब लोगों को जिन्होंने उनकी मदद की. Other than they are really healthy, they don't thank anybody. लेकिन अगर वो लोग पूरे स्वास्थ्य में रहते तो किसी को भी धन्यवाद नहीं देते. They grumble and murmur all the time. But see, that is there in this world, but God wants to teach us some of His ways. So, ये सारी चीजें दुनिया में हैं, इसलिए प्रभु चाहते हैं कि हम लोग उसके मार्ग की चीजें सीखें. And thus, one verse, if you don't remember anything in the Bible, in any of your problems, just remember this one word: humble yourself. और कोई चीज तुम्हें याद नहीं रहेगा तुम्हें बाइबल में तो चलेगा, ये एक चीज याद रखो, हमेशा खुद को नम्र बनाओ. As Brother Zach says, this one word, last word is always humble yourself, humble yourself, humble yourself. जैसे ब्रदर जैक हमेशा कहते हैं कि एक चीज हमेशा याद रखो, खुद को नम्र बनाओ, खुद को नम्र बनाओ, खुद को नम्र बनाओ. Any problem. कोई भी परिस्थिति हो. It is a medicine for any problem in our own life. हर एक परिस्थिति का हल वही है. Because when we humble ourselves, God starts helping us. क्योंकि जैसे हम लोग खुद को नम्र बनाते हैं तो प्रभु यीशु हमारी मदद करने लगता है. Any problem in helping you in your studies, helping you in your work. Any problem, helping to walk, victory over sin, anything else. चाहे वो पढ़ाई हो, काम हो, पाप हो, कोई भी चीज में प्रभु तुम्हारी मदद करने लगता है. That's why any time of water baptism, it is always required humbling ourselves to go down to the water baptism, even though the Lord has said we find it so difficult. इसलिए जब हम लोग पानी का बपतिस्मा लेते हैं उस समय भी हमें खुद को नम्र बनाना पड़ता है ताकि दूसरा व्यक्ति हमें नीचे दबा पाए पानी में. I was baptized as a small baby when I was in that denominational church. जब मैं पुराने कलेश में था वहाँ पे एक छोटा बच्चा था उस समय मेरा बपतिस्मा हुआ था. After I became a believer, I said, "What's the point? Just going to water and coming up, what difference does it make?" तो विश्वासी होने के बाद मैंने सोचा कि इसमें क्या फर्क पड़ता है पानी के अंदर जाके बाहर आने से. I mean, that's the same person. मैं वही व्यक्ति तो रहूंगा. The Lord says, humble yourself and be baptized. तो प्रभु ने मुझे कहा कि तुम खुद को नम्र बनाओ और जाके बपतिस्मा लो. Then I saw the change, the grace of God coming over my life. फिर मैंने देखा मेरे ऊपर प्रभु का अनुग्रह आया और बदलाव आया मेरे जीवन में. That is the first test of obedience that God wants. सबसे पहला परीक्षण था ये प्रभु के आगे का पालन करने का. We can hold on to our pride. हम लोग अपने घमंड को पकड़ के रख सकते हैं. I am right. I can give lot of reasons. मैं सही हूँ और अनेक मेरे पास उसके लिए कारण है. But just see, just humble yourself. लेकिन तुम बस देखो, खुद को नम्र बनाकर एक बार देखो. Just taste. Bible says, taste and see the Lord is good. बाइबल में लिखा है कि प्रभु को चख के देखो कि वो कितना अच्छा है. Now taste means suppose now you want to taste a new dish. चखने का मतलब कैसे? अगर कोई नया चीज है तो मैं उसे चखना है. For example, now some people have Thai curries and some we don't normally eat that. ऐसे कई सारे अलग अलग चीजें फॉरेन के देशों का खाना जो हमने कभी चखा नहीं है.
And some people say it's very nice. तो कुछ लोग बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा है। I not eaten it, but that was a very good taste. Taste a little bit and just see how it is. तो हम लोग बोलते हैं कि ये तो मैंने कभी नहीं खाया। तो दूसरा व्यक्ति कहता है कि तुम एक बार चख के तो देखो कैसा है। And it tastes फिर एक हमने चखा फिर हम बोलते हैं कि हाँ ये बहुत अच्छा है। Why humbling yourself this week? उसी तरीके से आपने आपको ये हफ्ते में नम्र बना के देखो। Just see the grace of God that comes upon your life. नम्र बना के देखो और देखो कैसे कि प्रभु का अनुग्रह तुम्हारे ऊपर आता है। We like to do a lot of experiments and we say, Lord, I will do this experiment in my life. I think we're not very convinced, but I'll at least do some experiment about it. तो प्रभु को बोलो कि ये एक चीज नया चीज मैं करके देखूंगा। I'll go and ask sorry from different people. मैं जाके अलग अलग लोगों से क्षमा मांगूंगा। Just see what change that comes in your life. और फिर देखो कैसे तुम्हारे जीवन में परिवर्तन आता है। Especially in our home. खासकर तुम्हारे घर में तो देयर द वाटर एंड बी दे फाइंड वेरी डिफिकल्ट टू से सॉरी क्योंकि वो ऐसा जगह है जहां पर सबसे मुश्किल होता है सॉरी बोलने के लिए टेक एवरीबॉडी फॉर ग्रांटेड क्योंकि हम लोग सबका फायदा उठाते हैं जस्ट सी व्हाट द ग्रेस ऑफ गॉड विल डू टू योर लाइफ तो बस देखो कि कैसे प्रभु का अनुग्रह तुम्हारे जीवन में बदलाव लाता है दैट्स द ग्रेस ऑफ गॉड कैन चेंज आवर लाइफ और ये प्रभु का अनुग्रह हमारे जीवन में परिवर्तन लाता है देयर वाज अ विकेड किंग इन द टाइम ऑफ इजराइल हिज नेम वाज एहाब एक बहुत ही बुरा राजा रहता था इजराइल में एक समय पर उसका नाम एहाब था ही हैड अ वाइफ कॉल्ड जेजेबेल हु इंसाइटेड हिम टू सो मच ईविल उसकी एक पत्नी थी जेजेबेल करके जो हमेशा उसे उत्साहती थी गलत चीज करने के लिए एंड ही डिड मोर ईविल देन एवरी अदर किंग इन दिस वर्ल्ड और जितने भी राजा थे दुनिया इजराइल में उस समय उन सबसे ज्यादा खराब चीज उसी ने किया था You can read about it and one day when God said that he'll be punished for it and his wife will be punished for it. लेकिन एक दिन फिर प्रभु ने उसे कहा कि तुमको इस सब चीजों के लिए दंड मिलेगा तुमको और तुम्हारी पत्नी को. He humbled himself. उसने तुरंत खुद को नम्र बना दिया. And God removed his punishment from him. और फिर प्रभु ने उसको दंड नहीं दिया. What a merciful God, compassionate God he is. कितना रहमदिल और दयालु प्रभु है ये. That is written in 1 Kings chapter 21, I think, towards the end. You can just read that. पहला राजा है उसमें 21 में लिखा है तुम पढ़ो जाके and the same thing we see in the life of Jonah and the country called Nineveh उसी तरीके से हम लोग जोना के भी जीवन में देखते हैं कैसे वो नीनवे देश की ओर जा रहा था they were so wicked that God said I'm going to destroy this whole city वो देश इतना खराब था कि प्रभु ने बोला कि मैं पूरे शहर को जलाने वाला हूं and he told Jonah to go and preach the gospel और उसने जोना को और उसने जोना को बोला कि तुम वहाँ पे जाओ और मेरा प्रचार करो एंड जोना हेटेड दीस पीपल और जोना उनसे नफरत करता था बिकॉज़ ही यूज्ड टू हैरस द किंगडम ऑफ इजराइल क्योंकि वहाँ के लोग उसके देश के लोगों को बहुत परेशान करते थे बट विद ग्रेट रिलक्टेंस एंड आफ्टर द बिग एडवेंचर दैट ही हैड ही वेंट एंड टोल्ड देम यू आर गोइंग टू डिस्ट्रॉय यू आर गोइंग टू डिस्ट्रॉय लेकिन बहुत सारे अनेक परिस्थितियों के द्वारा वो गया फिर अंत में जाकर उसने लोगों को बोल दिया कि प्रभु तुमको दंड देने वाले तुमको सजा देने वाला है ही डिडंट टेल देम दैट यू आर गोइंग टू रिपेंट उसने उनको ये भी नहीं बोला कि तुम पश्चाताप करो All of them, from the top to the bottom, the king to even the animals, began to fast and pray and repent. लेकिन वहाँ पर हर एक व्यक्ति, राजा से लेके जो जानवर थे, सभी के सब पश्चाताप करके पश्चाताप करने लगे. And God relented of the great anger and spared that city. और फिर प्रभु ने अपना गुस्सा छोड़ दिया और वो बख्श दिया उस शहर को. How God is longing for us to humble ourselves. उस तरीके से प्रभु भी रुका हुआ है कि कब जाके तुम अपने आप को नम्र बनाओ. You and me, because we know we humble ourselves, God is going to bless us like anything. क्योंकि वो जानता है कि जैसे ही हम लोग खुद को नम्र बनाएंगे, वो हमें आशीषित कर सकता है. But we are the ones who hold back. लेकिन हम लोग ही हैं जो रुके रहते हैं. Now what shall we do after we go out of this meeting? तभी हम लोग क्या करेंगे मीटिंग से जाने के बाद? Go and humble yourself. जाके खुद को नम्र बनो. That's one thing. Ask God, just humble yourself. प्रभु को बोलो और खुद को नम्र बनो. Anything the wrong the Lord has showed you, just go and set it right. कोई गलत चीज़ है जीवन में जाके उसको सही कर दो. And ask God's help. और प्रभु की मदद मांगो. Surely things will go well with us. वो तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारा जीवन फिर अच्छा होगा. Amen.